क्या आप भी यह सोचते हैं किसी के याद करने पर हिचकी आती है? तो आपको बता दूं, यह लोक प्रचलित विश्वास है जिसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। लेकिन हिचकी आने के पीछे जो वैज्ञानिक कारण होता है वो होता है हमारे शरीर में डायफ्राम का सिकुड़ना। डायफ्राम एक मांसपेशी होती है जो छाती के खोखल को हमारे पेट के खोखल से अलग करती है। ये सांस लेने की प्रक्रिया में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। फेफड़ों में हवा भरने के लिए डायफ्राम का सिकुड़ना जरूरी होता है। हिचकी आने के कुछ कारण ये होते हैं: ज़रूरत से ज़्यादा खाना खा लेना, बहुत ज़्यादा तीखा या मसालेदार खाना या जल्दबाजी में खाना, अल्कोहल या अरेटेड ड्रिंक्स पीना, स्मोकिंग करना, तनाव, घबराहट, अतिउत्साह आदि के चलते भी कभी कभी हिचकी आने लगती है। इसी तरह वीडियो के लिए रंजीत सिंह जीके को सब्सक्राइब करना ना भूलें।